अच्छा कामी भाई, ये बताइएगा कि एक बड़ी न्यूज़ चल रही है कि नसीम शाह पेशावर ज़ल्मी से ट्रेड की बातें चल रही हैं। कोयटा ग्लैडिएटर्स ने कुछ प्लेयर्स पेशावर ज़ल्मी से मांगे इन रिप्लेसमेंट ऑफ नसीम शाह को। तो ऐसी कोई कहानी चल रही है, कोई ट्रेड की बात हुई है? क्योंकि नसीम शाह के बारे में काफ़ी फैंस क्यूरियस हैं कि वो BSL9 किस टीम से खेलेंगे। देखिए, जहाँ तक मुझे न्यूज़ मिली है ऐसी कोई बात नहीं हुई ट्रेड की। सिर्फ अभी कैटेगरी अनाउंस की गई है। अभी तो ट्रेड हम लोगों ने रिटेन भी करने हैं प्लेयर, मेरे ख्याल से फर्स्ट तक है। तो अभी वो होगा तो उसके बाद ही देखा जाएगा, उसके करीब करीब। लेकिन अभी तक कोई न्यूज़ ऐसी नहीं है। अच्छा प्लीज